सो हे गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंस्टाग्राम रील्स और इंस्टाग्राम की स्टोरी को लेके। तो आज की इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा इंस्टाग्राम के रील और इंस्टाग्राम की स्टोरी। हम डाउनलोड तो कर लेते हैं अपनी गैलरी में, ठीक है, लेकिन वो विदाउट म्यूज़िक के हमारी गैलरी में सेव या डाउनलोड हो जाते हैं। तो उसी प्रॉब्लम का सलूशन लेके आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपका इस वीडियो में ज़्यादा समय नहीं लूँगा और वीडियो में आप लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। तो हम चलेंगे अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे। तो दोस्तों हम आ गए अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे, ठीक है। तो अब हम यहाँ से सबसे पहले हम अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेंगे। तो ये हमने इंस्टाग्राम को ओपन कर लिया है। तो अब आप देख सकते हो, सबसे पहले मैं आपको रील के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो पहले कि इसमें कुछ अपडेट था जो कि हम यहाँ से हमारे डायरेक्ट रील हम यहाँ से अपने गैलरी के अंदर सेव कर सकते थे, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हम पहले 3 डॉट जो दिख रहा है आपको नीचे की तरफ, इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से जो सेव का ऑप्शन दिख रहा है, ये सेव का ऑप्शन वो है जो हम इंस्टा आईडी में हमारे जो वीडियो सेव कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ नीचे की तरफ और कुछ भी ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिलेगा। शेयर वाले ऑप्शन पे भी यही वाला, यहाँ से भी हम गैलरी में कोई भी अभी की इंस्टा न्यू फीचर के साथ अपडेट आया है तो इसमें से हम भी डायरेक्ट यहाँ से हम गैलरी में वीडियो नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ से जो पहले वाला ऑप्शन जो था, पहले कुछ इस प्रकार से था कि जैसे कि हम यहाँ से ये जैसे कि रील वीडियो चल रहा है तो यहाँ से हम गैलरी में जाके यहाँ से गैलरी में हम इसको सेव कर लेते थे और वो भी विदाउट म्यूज़िक के सेव होता था, ठीक है। तो अभी इसमें कुछ ऐसा कुछ न्यू अपडेट है, तो जो वो पुराना वाला जो अपडेट था उसको यहाँ से डिलीट कर दिया गया है इंस्टाग्राम की तरफ से। तो वो अभी हम देखने को नहीं मिलता। तो ठीक है, तो ये हो गया हमारा जो फर्स्ट वाला पॉइंट था, वो है इंस्टाग्राम रील के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन थी। दूसरा वाला ऑप्शन जो रहेगा वो हम बात करेंगे इंस्टाग्राम की जो स्टोरी रहती है उसके बारे में। तो इंस्टाग्राम की इधर से आप देख सकते हो, यहाँ से भी कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा कि डायरेक्टली हम यहाँ से इसको गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम के न्यू फीचर के साथ वो वाला ऑप्शन यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। अब यहाँ से हम कोई भी स्टोरी या रील्स हम डायरेक्टली गैलरी के अंदर सेव नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपको आज नया तरीका दिखाऊँगा जो कि हम इंस्टाग्राम की लिंक में जो रील्स वगैरह है उसको हम कॉपी करके क्रोम ब्राउज़र या गूगल जो हमारी है उससे हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक रील चला के यहाँ से दिखा देता हूँ। तो अभी ये रील चल रही है, ठीक है दोस्तों, रील चल रही है यहाँ से। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से 3 लाइन पे क्लिक करेंगे, ठीक है दोस्तों। इस पर कोई ऑप्शन कॉपी लिंक का देखने को नहीं मिलेगा, तो उस पर हम क्या करेंगे, शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और शेयर वाले ऑप्शन के बाद यहाँ से इस रील में आप देख सकते हो डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं ईजीली। ये म्यूज़िक के साथ भी डाउनलोड हो सकता है और विदाउट म्यूज़िक के भी डाउनलोड हो सकता है। तो ये हमारा जो हमने अभी बताया गया है, तो डाउनलोडिंग हो रहा है। तो पहले मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। तो ये वाली रील हमारे गैलरी के अंदर जाके सेव हो जाएगी। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ से इसको बाहर निकलेंगे इंस्टाग्राम से और गैलरी के अंदर जाएंगे। यहाँ से हम बैक करेंगे और डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जाएंगे। तो यहाँ पे अभी कोई रील्स वगैरह डाउनलोड नहीं हुई है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फिर अपने इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे और शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो यहाँ पे दिख रहा है कॉपी और लिंक वाले ऑप्शन पे यहाँ से हम इसको कॉपी कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। कॉपी करने के बाद अब जो नेक्स्ट स्टेप रहेगी हमारी वो रहेगी गूगल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इसको सर्च करेंगे इंस्टाग्राम रील वीडियो डाउनलोड, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आपको दिख रही है इस पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको क्या कर लेना है, ये क्लिक करने के बाद अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको पेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो हमने जो अभी यहाँ पे पेस्ट किया था वहाँ से हमने
कॉपी किया तो वो यहाँ पे आके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। फिर डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। इतना सब करने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है, ऐड आएगा, इसको क्लोज कर देंगे। और नीचे आप देख सकते हो अभी जो हम इंस्टाग्राम पर जो रील देख रहे थे वो यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ से हम इजीली डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर देंगे। तो हमारी जो रील है वो डाउनलोड हो रही है अभी। तो इसमें कुछ समय, थोड़ा बहुत समय लगेगा डाउनलोड होने में। तो पहले हम यहाँ से इसको बाहर जाएंगे। बाहर जाने के बाद गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो अभी जो हमने इंस्टाग्राम से जो रील डाउनलोड की थी वो ये रील हम, तो ये अभी डाउनलोड हो चुकी है म्यूज़िक के साथ, लेकिन इसमें आप, तो ये अभी डाउनलोड हो चुकी है म्यूज़िक के साथ, ठीक है दोस्तों। अभी आपने म्यूज़िक सॉन्ग सुना ही होगा। तो इसमें आप देख सकते हो जिसकी भी हमने आईडी अभी कॉपी की थी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो उस आईडी का नाम इस पर शो कर रहा है। तो मैंने जो आपको अभी जो दूसरा स्टेप जो आपको दूसरी ट्रिक बताई है कॉपी करके, तो उसमें आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। तो हमने अभी जो डाउनलोड किया है वो भी डाउनलोड हो चुका है। तो हमने जो इंस्टाग्राम से डाउनलोड किया था उस पर उस सामने वाली आईडी इस पे शो कर रही थी। अभी जो हमने कॉपी लिंक करके डाउनलोड किया है उसमें ये शो नहीं करेगी। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे इंस्टा आईडी शो नहीं कर रही है। क्लियरली वीडियो डाउनलोड हो चुका है। अब आप इसका म्यूज़िक भी सुन सकते हो। तो ये म्यूज़िक के साथ हमारा जो वीडियो था वो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और हमारे चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि मैं आपके लिए ऐसी हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँ। तो हम मिलेंगे दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों अपना प्यार बनाए रखना, और हमारे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप हमारे वीडियो कहाँ से देख रहे हो और आपको ये वीडियो कैसा लगा। इस वीडियो का फीडबैक ज़रूर देना। तो हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।